जो नहीं कोई भी नहीं पुर्चा, पुर्चा। सलाम हजार ले लो, एक ले लो सर, ले लो एक सौ इकतीसवां यूम पैदाइश के मौके पर जगत्याल डिस्ट्रिक्ट माइनॉरिटी वेलफेयर ऑफिस और महकमे बल्दिया की जानिब दोनों के इश्तराक से अबुल कलाम यूथ एसोसिएशन के जेर निगरानी में ये प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। तीन खनी चौराहे पर अबुल कलाम आज़ाद की शख्सियत पर आज हम उनकी खिदमत को खराज अकीदत पेश करने के लिए कुछ देर दुआई इज्तिमा के लिए मैं महमूद अली अफसर साहब से ख्वाहिश करता हूँ कि कुछ उनकी मगफिरत के लिए दुआ खैर की जाए। من جميع الأحوال والآفات وتقضي لها بها من جميع الحاجات وتكفرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا الله مولانا آزاد نے جو ملک کے لیے قربانیاں پیش کی اللہ ان کو بہترین نگرہ نصیب فرما دیجیے، اللہ نے اس ملک کے لیے ملک کی آزادی کے لیے انہوں نے جو جو حکمت عملی استعمال کی اور پیشن گوئیاں کی تھی اللہ وہ حق بجانب نکلی، اے اللہ مولانا کے لیے جنت میں اعلیٰ درجہ نصیب فرمائیے، اسی طرح تو اللہ ان کے نقش قدم کی توفیق نصیب فرمائیے، اللہ انہوں نے گاندھی جی کے ساتھ میں شانہ بشانہ ملک کی ہر تحریک میں شامل رہے، آزادی ملنے تک اللہ چین سے نہ رہے، اللہ انہیں بھی خبر و جنت میں اللہ چین و سکون نصیب فرما دیجیے، ہمارے ملک میں امن اور لحافت میں آپس میں اتفاق اور اتحاد نصیب فرما دیجیے، اللہ جو بھی اس ملک کے دستور کے اوپر نظر ڈالے اور دستور کے اللہ اندر کوئی بھی خرابی یا ترمیم کرنے کے خلاف ورزی کرے اللہ اس سے پہلے اس کو دنیا سے اٹھا لیجیے، یا رب کریم دستور کے بیرون اور اندرون دشمنوں سے دیش کے اور اس ملک کی حفاظت فرما دیجیے، ہم سب کا آپس میں اللہ ہم ساتھ تمام مسلمانوں کو اور تمام ہمارے برادران وطن کو مل کر رہنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے، اللہ ہم کسی ہر قسم کی مصیبتوں سے بلاؤں سے حادثوں سے اللہ کے فضل سے ہم تمام کی حفاظت فرما دیجیے، اللہ جو مانگا تھا فرما دیجیے، جو مانگے تھے ادا فرما دیجیے، اس موقع پہ جو انہوں نے کوششیں کی انہیں بہترین بدلہ نصیب فرما دیجیے، خاص کر مولانا آزاد کے لیے हो गई कोई फिर फॉर्म है कैमरा में कहीं तो निकाल तुम कैमरा निकाल मैं फोन दे सामने मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के शख्सियत पाएँ और मसीहा फाउंडेशन के चेयरमैन जनाब ख्वाजा मसीउद्दीन अफसर साहब से भी ख्वाहिश करता हूँ कि वो भी शेनशील पर तशरीफ़ लाएँ। साबिका काउंसलर अब्दुल बारी काउंसलर से भी ख्वाहिश करता हूँ कि वो भी शेनशील पर इसमें इजाफा करने की कोशिश करना चाहिए, ये आपसी इत्तेहाद का एक सबूत है कि हम इसको बगैर किसी तनखीदों और शिकायतों के इसको हम अफसोस का मुकाम है कि सरकारी प्रोग्राम को सरकारी मिशनरी अंजाम देने के बजाय एक खानगी तंजीम एक के जरिए अंजाम दिया जा रहा है। हमें अपने इस मुल्क में जितना दूसरों का हक है हमारा भी उतना ही हक है। मौलाना आजाद ने इस मुल्क के लिए जो कुर्बानियां दी हैं हम इसको कभी फरामोश नहीं कर सकते। जिन्होंने इस मुल्क की मुत्तहिद करने के लिए इस मुल्क को आज़ाद करने के लिए जो तहरीक चलाई थी गांधी जी के शाना बशाना चलते हुए इस मुल्क को आज़ाद कराया वो इनका कारनामा था। उन्होंने इस मुल्क की पाकिस्तान की दो टुकड़ों में तकसीम की सख्त मुखालिफ की थी
اور ملک کے حالات جو ہونے والے تھے اس کا دور اندیشی سے انہوں نے اسی وقت اپنا خیال ظاہر کر دیا تھا. آج ہم اتنی بڑی تعداد میں رہ کر بھی آج جگتیال میں بھی ہم ایک ابوال کلام کا آزاد مینار کا تعمیر نہ کر سکا نہ کروانا ہماری بدنصیبی ہوئی. ہمیں اپنے اتحاد کا ثبوت دیتے ہوئے ایک مولانا آزاد کی یادگار مینار کا حکومت سے پرزور مطالبہ کرنے کی سخت ضرورت ہے. مولانا آزاد ایک ایسی شخصیت تھی جو مسلمانوں کے اتحاد اور اتفاق جو ہمیشہ کوشش کی. انہوں نے تعلیم پر زور دیا لیکن افسوس ہماری قوم نے تعلیم کو ترک کر کے آج ان حالات کا سامنا کر رہے ہیں. الحمدللہ ابوالکلام یوتھ ایسوسی ایشن نے 1999 سے کئی ایک پروگرام ابوالکلام آزاد یوتھ ایسوسی ایشن کے نام ابوالکلام کے نام سر انجام دیتے ہوئے جگتیال میں اس نام کو نہ صرف زندہ رکھا بلکہ اس تحریک کو آگے بڑھاتے چل رہا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ حضرات کا ہمیشہ تعاون رہیں گا اور اس پروگرام کو آگے بڑھانے میں آپ ہمارا تعاون کریں گے. میں سب سے پہلے میر کاظم علی سے خواہش کرتا ہوں کہ وہ تیلگو میں ابوالکلام آزاد شخصیت پر مخاطب فرمائیں. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد دیشا سواتنترا سمر یودھلو مریو భారత దేశ మొట్టమొదటి విద్యాశాఖ మాత్యులైన మన ఆజాద్ గారి 131 జయంతి పురస్కరించుకొని ఈరోజు వారి జయంతినే మన దేశం లోపల మైనారిటీ డే ఎడ్యుకేషన్ డేగా జరుపుకోవడం జరుగుతుంది. నేను ముఖ్యంగా ఈరోజు ఈ వేడుకలకు హాజరైన అతిథులకు మరియు హాజరి అన్న ప్రజలందరికీ అస్సలాము అలైకుం. మీ అందరికీ బాగా తెలుసు మా దేశానికి 1947 ఆగస్టు 15 స్వాతంత్రం రావడం జరిగింది. కానీ స్వాతంత్రం గట్టిగా ఇలాగే రాలే. ఈ స్వాతంత్రాన్ని సాధించడానికి స్వాతంత్రం తీసుకురావడానికి మా దేశానికి చెందిన ఎంతో నాయకులు వారి జీవితాలను ధారపోశారు. దీనిలో హిందూ ముస్లిం సిక్ క్రిస్టియన్ అందరున్నారు. ముఖ్యంగా మన ఉలమాలు కూడా ఎక్కువ శాతంలో దీనిలో హాజరు కాగలరు. దానిలోనే మా జాతిపిత అయిన గాంధీకి అడుగుజాడలు నడుస్తూ అతని వెన్నుదన్నుగా ఉంటూ ఈ మౌలానా అబుల్ కలాం ఆజాద్ గారు బాగా మన స్వాతంత్రం కోసం వారు చాలా త్యాగాలు చేసినారు. వారి దూరదృష్టి మనం ఈరోజు కొంచెం ఆలోచించాలి. వారు ఎప్పుడూ ఒకటే మాట చెప్తుండే ఏ మతమైతో ఏ కులమైతో విద్య నుంచి దూరమవుతుందో ఆ కులం ఆ మతం ఎప్పుడు అభివృద్ధి చెందలేదు అని వారు ఎప్పుడు చెప్తుండే. ఈరోజు మనం చూస్తున్నాం ముఖ్యంగా మన మైనార్టీల్లో విద్యాపరంగా చూస్తే బాగా వెనుకబడి ఉన్నాం. ఈరోజు ముఖ్యంగా మేము అందరం మౌలానా అబుల్ కలాం ఆజాద్ గారి అడుగుజాడల్లో నడిచి మా దేశం ఐకమత్యంగా ఉండేందుకు మనమందరం ప్రతి దానిలో భాగస్వాములు కావాలని మరి అంతేకాకుండా ఇప్పటి వరకు మన మౌలానా అబుల్ కలాం ఆజాద్ యూత్ అసోసియేషన్ ప్రెసిడెంట్ గారు చెప్పడం జరిగింది. 1999 నుంచి మన అబుల్ కలాం ఆజాద్ యూత్ ఆధ్వర్యంలో ఎన్నో కార్యక్రమాలు ఇక్కడ చేయడం జరుగుతుంది. కానీ గత 15 సంవత్సరాల నుంచి ఇక్కడ మినార్ కొరకు అప్పట్లో తెలుగుదేశం ప్రభుత్వం ఉన్నప్పుడు ఇక్కడ ఇదే స్థలంలో శిలాఫలకం కూడా వేయడం జరిగింది మన అబుల్ కలాం మినార్ కొరకు. కానీ ఇప్పటి వరకు ఆ మినార్ ప్రారంభం కూడా కాలే. ముఖ్యంగా ఈరోజు నేను ప్రభుత్వాన్ని డిమాండ్ చేయడమంటే మన జగిత్యాలలో ఇదే ప్రాంతంలో ఇక్కడనే మౌలానా అబుల్ కలాం ఆజాద్ మినార్ స్థాపించి మైనార్టీలకు న్యాయం చేయాలని ఆశిస్తూ నాకి జాంతే హే. ఆజ్ మౌలానా అబుల్ కలాం ఆజాద్ రహమతుల్లా అలైహి యోమి పైదాయిష్ పర్ యే జశ్న్ మనాయా జా రహా హే. మగర్ అఫ్సోస్ హే కి యే సర్కారీ తౌర్ పర్ మనాయా జానా చాహియే. హుకుమత్ కి జిమ్మేదారీ థీ, యహాన్ కే జిలే కలెక్టర్ సాహబ్ కి జిమ్మేదారీ థీ కి వో ఉస్కో సర్కారీ తౌర్ పర్ మనాయా
जाता और इसमें सरकारी अहदेदार शामिल होते। ना सिर्फ हिंदू भाइयों ने बल्कि मुस्लिम तबके के हमारे उलमाए कराम ने जो कुर्बानियाँ दी, आप सब जानते हैं कि दिल्ली की चांदनी चौक से लेकर पुशावर तक कोई ऐसा दरख्त नहीं था जहां पर हमारे उलमाओं की जान लाशों को लटकाया नहीं गया। इन तमाम कुर्बानियों के बाद ये मुल्क हमको आज़ाद नज़र आ रहा है। 50,000 से जायद उलमाए कराम को जिंदा आग में झोंक दिया गया। हमारे जो अकाबरीन हैं मौलाना हुसैन अहमद मदनी अलैहिर्रहमा को माल्टा की जेल में ऐसी सोबतें बर्दाश्त करनी पड़ी जिसकी नज़ीर नहीं मिलती। इन तमाम कुर्बानियों के बावजूद भी आज हम सबको दूसरे दर्जे का शहरी बनाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन हम ये बता देना चाहते हैं इन फिरकोपरस जमातों को कि हम इस मुल्क के अंदर हम अव्वल दर्जे के शहरी हैं और इंशाअल्लाह ताला शहरी रहेंगे। अजीज़ाने मिल्लत, मौजूदा हालात में हम सबको मुत्तहदा तौर पर इस मुल्क की तरक्की के लिए जिद्दोजहद करनी है, तभी यह मुल्क मौलाना अबुल कलाम आज़ाद डॉक्टर अंबेडकर ने जो ख्वाब देखा है उसकी ताबीर हो सकती है। मैं तमाम में वक्त की नज़ाकत को महसूस करते हुए अजीज़ाने मिल्लत अब तमाम से ख्वाहिश करता हूँ कि आप पूरे तौर पर मुत्तहद हो जाएं, मुनज़्ज़म हो जाएं, तभी यह मुल्क तरक्की कर सकता है, तभी यह रियासत तरक्की कर सकती है। और मैं हुकूमत से ख्वाहिश करता हूं कि साबिक़ में जो मजलिस बल्दिया के अंदर यहां पर तीन खानी चौराहे पर अबुल कलाम आज़ाद मीनार के लिए तिरमानम किया गया था, मैं ख्वाहिश करता हूँ कि वो फौरन यहाँ पर तामीर अंजाम दें। बहुत अरसा हो चुका है, तमाम सियासी जमातें इसकी जानिब तवज्जो दें। सिर्फ वोट लेना बटोरना ही मुसलमानों से नहीं है, मुसलमानों के जो मसाइल हैं उसको हल करें। शुक्रिया। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद यूथ की तरफ से और म्यूनसिपल और DMW ऑफिस की तरफ से मनाया जा रहा है। मैं सबसे पहले आपसे ये कह दूं कि ये जो प्रोग्राम है, जब सरकारी तौर पर जब प्रोग्राम मनाना है एक ऐसे मिनिस्टर का जो हिंदुस्तान के सबसे पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे और एक बेहतरीन रिपोर्टर थे और ये एडिटर थे और हिंदुस्तान के फ्रीडम फाइटर थे ये, लेकिन एक ऐसे आदमी की यौम पैदाइश के मौके पर जबकि सरकारी तौर पर ऐलान होता है तब भी यहाँ पर सरकारी तरफ से कोई मेहमान यहाँ पर मौजूद नहीं है, सिर्फ एक DMW ऑफिस के सुप्रिंटेंडेंट के अलावा और यहाँ के मिल्लत के नौजवानों के जिम्मेदारों के अलावा यहाँ पर कोई भी हुकूमत की तरफ से नहीं आए। और होना तो ये चाहिए था कि यहाँ पर कलेक्टर साहब आते, RDO साहब आते, म्यूनसिपल डिपार्टमेंट की तरफ से यहाँ पर आते और ये प्रोग्राम वो लोग चलाते, लेकिन अफसोस की बात यह आज नई बात नहीं है, यहाँ पर कई सालों से मौलाना अबुल कलाम यूथ की जानिब से यहाँ पर बाज़ाब्ता तौर पे मौलाना अबुल कलाम या आज़ाद के यौम पैदाइश के पर यहाँ पर तकरीब होती है, ये सबको पता है। और बाज़ाब्ता 2005 में, उसके बाद 1995 में और उसके बाद में 2005 में भी म्यूनसिपल में इसका एजेंडा पास हो गया था और तीरमानम भी हो गया था, लेकिन अभी तक यहाँ पर अबुल कलाम आज़ाद साहब की मीनार यहाँ पर अभी तक नहीं है। अफसोस की बात है, बहुत ही अफसोस की बात है। ये सारे मुसलमान इससे बिल्कुल बहुत संजीदा हैं और हम लोग हुकूमत से गुजारिश करते हैं और ख़ासकर मुसलमानों ने जगतियाल यहाँ पर एज ए सदर मिल्लत इस्लामिया, मैं हुकूमत के जिम्मेदारों से ये गुजारिश करता हूँ कि यहाँ पर तीन खाने पर जल्द से जल्द अबुल कलाम मीनार यहाँ पर नसब फरमाए और यहाँ पर अबुल कलाम आज़ाद साहब की सीरत के ताल्लुक से आप सब अभी तक जितने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों ने खुसूसी है उन सब से आप लोग सुने हैं, मैं भी अल्लाह से दुआ करता हूँ कि जो मौलाना अबुल कलाम साहब ने जो माइनॉरिटीज़ के लिए जो सोचा था, माशी तरक्की के लिए, जो तालीमी तरक्की के लिए जो सोचा था, अगर हम भी दुआ करते हैं कि हम सब तालीमी मैदान में आगे आए और उनकी रूह को तस्कीन नसीब फरमाए। मुझे वज़ीर-ए-तालीम जनाब मौलाना अबुल कलाम आज़ाद
121वीं सालगिरह के मौके पर यहाँ पर जो खुशियाँ मनाई जा रही हैं ये काबिले मुबारक है। इसके तमाम कोशिशें का विषय जनाब मौलाना आज़ाद एसोसिएशन के सदर अब्दुल मुजाहिद आदि की काविशों से प्रोग्राम हो रहा है। अगर ये भी सोए रहते तो ये प्रोग्राम ही नहीं होता। कोई जब कौम जागती है, कौम के नौजवान जागते हैं, तो उस कौम के अंदर इनकलाब आता है, उस कौम के अंदर, और जिस कौम के अंदर तालीम होती है वो रोशनी के तालीम को हमेशा बड़ों ने रोशनी से मुमासिलत दी है। तालीम यानी कि एक रोशनी है जिसके अंदर साफ साफ नज़र आता है, अंधेरे के अंदर तारीकी के अंदर चीज़ें नज़र नहीं आती। तो जिसके अंदर तालीम होती है वो चीज़ों को पहचान सकता है, उसकी तहजीब और उसकी मतलब कदर जान सकता है। इसी तरह मौलाना आज़ाद तो मुल्क के पहले वज़ीर तालीम रहे, और तालीम हमारे ज़िंदगियों में अगर रही तो हम रोशनी में रहेंगे, अगर तालीम से दूर रहेंगे तो अंधेरों में और जहालत के अंधेरों में घूमते रहेंगे। रही बात यहाँ पर जनाब मसीहुद्दीन अफसर साहब ने एक सवाल किया था कि DMW सर क्यों नहीं आए, क्योंकि आज पीर का दिन है, पीर के दिन प्रजावाणी होती है, कलेक्टर साहब की मीटिंग होती है, यानी IMA बिल्डिंग में तमाम डिस्ट्रिक्ट के अफसरान के साथ अभी मीटिंग चल रही है। उन्होंने मुझे फ़ोन करके हुक्म दिया कि आप जाइए और तकरीब वहाँ पर आप मेरी जगह अटेंड करके आइए, क्योंकि मैं मीटिंग में हूँ, प्रजावाणी है, और ये सरकारी तौर पर उसी प्रजावाणी में उनको खराज अकीदत और इस मौके पर वहाँ पर भी किया जाता है। ये खैर बस इसमें तफसील में जाना नहीं है। उससे पहले मुकर्रीन ने बहुत गहराई से मौलाना आज़ाद की सीरत और उनकी ज़िंदगी पर रोशनी डाली है, और मैं आप लोगों का वक्त ज़ाया किए बगैर ये कहूँगा कि आइंदा साल भी आप पहले से इसकी तैयारियां करें, और आप जो ये दौर ऐसा दौर है जो खुद जागा सीट या अपनी जो भी चीज़ें हैं खुद उसको हासिल करने की जस्तजो करनी पड़ती है। दौर के साथ साथ हमें भी बदलना चाहिए, हमारे हुकूक हासिल करने की जद्दोजहद हमें होना चाहिए। पहले कब इस मौके पे जो मुझे बुलाया गया और ये जो प्रोग्राम किया गया उनके लिए मुबारकबाद देते हुए मैं इस जो बात करने का मौका दिया तमाम का शुक्रिया अदा करते हुए मैं वंस अगेन आई कंग्रेट्स जनाब आदिल मुजाहिद, आपने जो जद्दोजहद की, असल तो इन्हें भी अप्रिसिएशन देना चाहिए था क्योंकि मुसलसिल 99 से अब तक प्रोग्राम करते आ रहे हैं, उस 11 नवंबर को जहन में रख के हमेशा तैयारी करते हैं। तो इंशाल्लाह हम हुकूमत से रिप्रेजेंट करेंगे कि आपको भी इस मामले में कोई अवार्ड दिया जाए, क्योंकि कारण